ये देखिए दोस्तों, ये ट्रैक्टर डीजे एम्पलीफायर निकल के आया है हमारे पास। इसका दोस्तों सप्लाई ख़राब हो रखा है। इसमें दोस्तों सप्लाई हम दूसरी लगाएंगे अलग से, क्योंकि इसके सारे कंपोनेंट हमें ये सब निकालने पड़ेंगे। ये देखिए दोस्तों, निकाल दिए सारे के सारे। अब ये दूसरा सप्लाई बोर्ड है, ये हम लगाएंगे 25025। अच्छा चल रहा है दोस्तों, हमने पहले चला के देखा है तब जाके इसको हमने लगाया है। दोस्तों ये देखिए दोस्तों, इसका फिटिंग कर रखे हैं। ये देखिए सप्लाई के तार भी जोड़ दिए हैं, इनपुट और आउटपुट भी कनेक्टर लगा दिया है। इसको दोस्तों अब इसकी बॉडी में कसना है। लकड़ी की बॉडी आती है। Play by USB drive. Shiv Kumar.